बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। आज मैं आपको काफ वाले बाजू बनाना सिखाती हूँ। ये इसकी 8 इंच हमने लंबाई ले ली और 3 इंच हमने इसकी चौड़ाई ले ली थी। तो ये बॉर्डर के ऊपर हम कफ बनाएंगे। तो ये इस तरह रख के ऐसे हम इस्त्री से इसको प्रेस कर लेंगे। ऐसे प्रेस करके हम इस तरह इसको तो ये माशाल्लाह से हमने 2 कफ बनाने हैं। ये मगज़ी है, ये मगज़ी हमने लगानी है। इसकी डोरी हम बनाएंगे बारीक। इस तरह हम ऐसे करके इसको इधर से सारी सिलाई लगा लेंगे और फिर ये हम डोरी तैयार कर लेंगे। तो ये देखें, डोरी हमने तैयार कर ली है और ये हमने इसकी अब कटिंग कर ली है। हम इस तरह ऐसे रख के इधर सारी सिलाई लगाएंगे। और ये माशाल्लाह से हमारा जो कफ वाला बाजू है बहुत माशाल्लाह से प्यारा लगेगा जब ये तैयार हो जाएगा। इस तरह हम रख के ये मगज़ी हम इस तरह ऐसे लगा लेंगे और फिर इधर डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि ये मज़बूत हो जाए। ये देख सकते हैं आप, ये हमने इस तरह से बना लिया है और इधर रख के हम अब सिलाई लगाएंगे। और फिर दूसरी साइड पे भी इसी तरह ही हम सिलाई लगा लेंगे। और काफ़ी हमारे तैयार हो गए माशाल्लाह से। इधर बाजुओं के ऊपर हम अब चुन डालेंगे। इस तरह से सिलाई लगाएंगे। ये हम डबल सिलाई लगाएंगे ताकि जो हमने चुनटे डालनी है वो सही बराबर आएँ और सफाई से आएँ। एक सिलाई हमने लगा ली, अब ये मैं दूसरी सिलाई लगाने लगी हूँ। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब मैं चुनटे डालूँगी इसकी। ये देख सकते हैं हमने डबल सिलाई लगाई है। अब मैं इधर चुनटे डाल लूँगी। तो ये देखें, चुनटे हमने डाल ली हैं। इसके ऊपर हम ये तारकशी वाली लैस है इधर लगा रख के हम इधर इस तरह से ऐसे सिलाई लगाएंगे और इसके साथ हम कफ जोड़ेंगे। ये लैस हमने एक साइड पे लगा ली है। ये देखें, ये कफ के दरमियान में है कि लैस हमारी। यहाँ से रख के हम सिलाई लगाएंगे और ये तारकशी वाली जो लैस हमने लगानी है ये 1 इंच हम इधर से छोड़ देंगे सिलाई के लिए। और ये जो तारकशी वाली लैस है ये इसके अंदर हम इस तरह कफ के अंदर रख के इधर हम सिलाई लगा लेंगे।
तो माशाल्लाह से ये हमारे कफ जो है बहुत प्यारे तैयार हो जाएंगे। यकीनन आपको पसंद आएंगे। आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और खुश रहें। देखें माशाल्लाह से इधर हम सारी सिलाई लगा लेंगे कफ के चफेरे, और इधर को हम थोड़ा सा करके इसको पक्का कर लेंगे। तो माशाल्लाह से कफ हमारे तैयार हो गए हैं। ये देखें अब कफ माशाल्लाह से तैयार हो गए। इधर रख के हम इस तरह से अब इसको सिलाई लगाएंगे। तो बाजू माशाल्लाह से हमारा तैयार हो गया है। तो अब मैं इसके ऊपर बटन लगाऊंगी। देखें माशाल्लाह से कितनी सफाई से हमारे कफ बने हैं। ये मैं अब बटन लगाऊंगी इसके ऊपर। यकीनन आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। खुश रहें। अल्लाह पाक आप सबको हज़ारों खुशियाँ दे, तंदुरुस्ती दे। अल्लाह हाफिज़।